तो फ्रेंड्स देखते हैं आज हमें सबसे कम में कम प्राइस में भी देखे हैं पीसी बिल्ड में और क्या क्या मिलने वाला है, भाई साहब सब बताने वाले हैं। तो चलिए पूछते हैं इनसे। तो भैया ये जो पीसी बिल्ड होने वाला है ये होने वाला है 18,100 रुपये की रेंज का, जिसमें आने वाला है आपको मिलने वाला है i3 10 जनरेशन, उसके साथ मिलने वाला है 2 GB का ग्राफिक्स प्लस 8 GB की रैम, 240 GB की SSD और साथ में रहेगा मदरबोर्ड और एक रहेगी कैबिनेट विद पावर सप्लाई। इस पूरे पीसी बिल्ड की कॉस्ट होने वाली है 18,100 रुपये। गेमिंग कर सकते हैं नॉर्मल यूज़ के इसमें क्या क्या हो सकता है, जैसे मल्टीपर्पज़ है काम के लिए। अच्छा, जो ये पीसी बिल्ड रहने वाला है ये मल्टीपर्पज़ आपको ऑलराउंडर पीसी रहने वाला है। इसमें लाइट गेमिंग भी हो जाएगी और आपका डेली यूज़ के लिए सर्फिंग वगैरह, ऑफिस वगैरह वो पर्पज़ के लिए, डेली काम के लिए सबसे बेस्ट परफॉर्मेंस पीसी है।